यदि आप ज्वालामुखी के गड्ढे में गिर जाते हैं तो आपको नीचे गिरने से पहले किसी किनारे को पकड़ने की कोशिश करनी चाहिए। यदि आप गर्मी से बचने के लिए अपने बैकपैक पर खड़े नहीं हो सकते हैं तो ये तीव्र गर्मी सीधे संपर्क के बिना भी जलन पैदा कर सकती है। इसलिए अपने चेहरे और शरीर को किसी भी उपलब्ध सामग्री से ढक लें ताकि आप सुरक्षित रह सकें। आपको सल्फर डाइऑक्साइड जैसी जहरीली गैसों से बचने के लिए लावा प्रवाह से जल्दी से दूर चले जाना चाहिए, जो आपको प्रभावित कर सकती हैं। यदि कोई बचाव नहीं आ रहा है तो बाहर निकलने के लिए सुरक्षित मार्ग खोजें। चढ़ाई करने में आपकी मदद करने के लिए लकीरें या चट्टानों की तलाश करें।